एवरीवन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलतु मो सहित टिके बुलाबुली करबो। एटा कोन जानछन्ती हमर को रोड एटा होछि हमर आई लव अनुगुल रोड। अनुगुल रो ओ सुंदर सुंदर रोड देखि आमे क्रॉस करी देलु। एंड एठी मेलाटे पड़तिला सेठी रामदोली भी खेलिथिलु बट क्लिप नबार साहस नथिला जेहेतु बहुत डर लागुतिला ऊपर चढ़ी सेठू बाहर के आम आस जाइलु किछि खाइबा पाई जोटा कि आम जगन्नाथ टेम्पल पछ रोडटा सेठी आम खाई पी पुणी बाहरी गलु गोटे रेस्टोरेंट रे पेट न पुरवार पुणी आथरे पार्सल नबाकू पड़े जाइली बिरयानी एंड एटी मेन्यू थिला बहुत सारा। तो आपन को जहाँ पसंद आपन से अनुसार खाई पारे अफोर्डेबल प्राइस। इटा जावेद रेस्टोरेंट देन रिलायंस मार्ट रो शॉपिंग कर देथली एंड मो निज को शो करदौली। शॉपिंग रो आनिथिबा जिंस ए सब थिला मिक्सचर अचार कुरकुरे काजू बहुत सारा चिप्स आइटम्स देन ब्रेकफास्ट आइटम्स देन गोटे कॉफी पी देली आ देन एक कुकीजटा मगनीज रो बहुत टेस्टी मैंने ट्राए करेंगे। देन मु बाहर गली डैम को डैम व्यू आपको देखी बहुत सुंदर ब्यूटीफुल सनसेट है नथला। देन आम खाई देबाको घर को आसिलु माछ चिंगुड़ी खट्टा मिक्सचर भात डालमा खाई देखी पुणी नेक्स्ट डे बाहर गलु आउ थरे भी देखा। आज पागटा टिके धीमा धीमा होता देन मुझे कहूली कौन गोटे सॉन्ग गाउली आई थिंक सॉन्ग गायकी ब्यूटीफुल व्यू रो एंजॉय नौली पिक्चर करके आमे घर को रिटर्न कर देथलु एंड घरे खाई पी प्लान हैला हमर नेक्स्ट ट्रिप। चलंतु ब्लॉग रे देखुची को ट्रिप पाई बहुत दिन पर आमर ट्रिप थिला एटा आमे बाबा आ मु बाहर जाइथिलु कटक। बाबा आ मु एकुटे आसनथिलु आम होल फैमिली आसथिलु। बस बहुत टाइम लगुला माने 4 आवर्स समथिंग आम 3टारू बाहरलु बट सीटे पहुँचु पहुँचु 7टा बाजीगला। तो माने कौन कह बस रे बसी बसी तो बोर लगुला से मु ए प्यारा सा व्यू देखुली जोड़ा कि बहुत मस्त थिला। बादल पूरा घोड़े जाइतिला एंड वर्षा हबारे टिके टाइम थिला सो बहुत भल लगुला बस भितर बसटा भी बहुत सुंदर होता। वर्षा भी फुल रेट रे आरंभ हो जाइतिला एंड से मु वीडियो को ये ही ऑफ रखुची एंड नेक्स्ट वीडियो को आपण देखा पड़ो आम नेक्स्ट जर्नी जोड़ा कि पूरी थिला कटक टू पूरी। सो थैंक्स फॉर वाचिंग बाय।